चलिए, मतलब जिनका अगर 35 से 40 स्पीड है उनका टाइपिंग हो जाएगा, आराम से हो जाएगा। हाँ, जिसका 30 भी है ना उसका हो जाएगा। मैथ वगैरह का लेवल बहुत आसान था। आसान था। और इंग्लिश का? इंग्लिश का भी आसान था। टाइपिंग कैसा किया अभी जो आप टाइपिंग तो बहुत आसान था। हेलो दोस्तों, रेलवे साथी में आपका स्वागत है। देखिए, अभी एसएससी सीजीएल मेंस का एग्ज़ाम हो चुका है, टाइपिंग का भी हो चुका है। हम इन लोग से रिव्यू लेंगे और आप लोग के लिए जानेंगे कि कैसा एग्ज़ाम गया है। हेलो दीदी, एग्ज़ाम कैसा गया आप लोग का? हेलो दीदी, भैया एग्ज़ाम दिया ना? अरे एग्जाम नहीं दिए कैसे? थे, नहीं दिए थे। एग्ज़ाम नहीं दिए ना? नहीं, हम लोग बस देखने आए कौन कौन दिया। ओके ओके, कोई बात नहीं। एग्ज़ाम कैसा गया आप लोग को बता सकते हैं दीदी? बढ़िया गया, ये लोग बता रहे हैं, लेकिन थोड़ा सा लोग कैमरा पे आना नहीं चाह रहे हैं। आपका एग्ज़ाम गया, क्या रिव्यू दे सकते हैं दीदी? कैसा गया टाइपिंग? एग्जाम टाइपिंग भी बहुत अच्छा गया। कीबोर्ड वगैरह वैसा सही काम कर? हाँ, कीबोर्ड थोड़ा सा टाइट था तो उसके लिए प्रैक्टिस करना जरूरी है। तो मतलब आपका एग्ज़ाम कैसा गया? सही? मेरे एग्जाम बहुत अच्छा गया। एक्यूरेसी क्या रहा थोड़ा सा? एक्यूरेसी तो मेरा 90 प्लस होगा, 90% से ज़्यादा होगा। चलिए, तो अच्छी बातें हैं। और बताइए, टाइपिंग भी अच्छी। जो एग्ज़ाम गया मेंस में, हाँ, पिछले वाला जो गया है मैथ रीजनिंग का, मैथ्स रीजनिंग का बहुत इजी लेवल, एमटीएस से भी ज़्यादा इजी लेवल, अनएक्सपेक्टेडली इजी था। और पैसेज वगैरह का क्या था? पैसेज भी 2-3 पैसेज था, तीनों बहुत इजी पैसेज था, ज़्यादा टफ नहीं था। और उसमें सिनोनिम्स एंटोनिम्स भी पूछा जा रहा था, जैसे रिफ्यूज का पूछा जा रहा था तो एक्सेप्ट होगा, ऐसे ही इस टाइप का बहुत इजी पूछा जा रहा था। और पैसेज में जा तो कितना क्वेश्चन करके डाला गया था? पैसेज में एक पैसेज था 4 क्वेश्चन का, एक 4 क्वेश्चन का एक पैसेज था, और फिर एक और पैसेज था 4 और 5 क्वेश्चन का, ऐसे कर। और जीएस और करंट? हाँ, करंट अफेयर्स 5 से 6 था, और जीएस में पॉलिटिकल साइंस पे आर्टिकल 2-3 था आर्टिकल से, और मतलब ओवरऑल जीएस में 25 में 13-14 ऐसा क्वेश्चन था जो जनरली सारे लोग कर सकते थे। ओके ओके। रीजनिंग लेवल क्या था? मॉडरेट, इजी? नहीं, इजी टू मॉडरेट था, क्योंकि इजी लेवल था मैथ्स और रीजनिंग में, और मॉडरेट था जीएस में। कितना अटेम्प्ट कर पाए 150 में आप? हम उसमें 60 में 59 अटेम्प्ट लिए हैं मैथ्स और रीजनिंग में, और एक क्वेश्चन तो वो कंफ्यूजन के लिए छोड़ दिए ताकि रॉन्ग ना हो जाए। और फिर इसमें इंग्लिश और जीएस में इंग्लिश का बहुत अच्छा रहा, इंग्लिश में 45 आउट ऑफ 45 टिक लगाए हैं। हो सकता है इसमें मेरा 2-3 गलत हो जाए, उसका नहीं बोला जा सकता। चलिए, बेस्ट ऑफ लक आपका एग्जाम। थैंक यू सो मच। थैंक यू दीदी। तो और आप रिव्यू देंगे, आपका एग्जाम गया कैसा गया भैया? आपका एग्जाम कैसा गया बताइए? बहुत बढ़िया गया। लेवल क्या था पिछले बार जो? किस चीज़ का लेवल? मैथ वगैरह का? मैथ वगैरह का लेवल बहुत आसान था। आसान था। और इंग्लिश का? इंग्लिश का भी आसान था। टाइपिंग कैसा गया अभी जो आप? टाइपिंग तो बहुत आसान था। मतलब कीबोर्ड वगैरह सही से? कीबोर्ड पूरा बढ़िया था। टाइमिंग दिया जा रहा था पहले? टाइमिंग दिया जा रहा था पहले? मतलब हाँ, पहले 10 मिनट मॉक था, वो आसान है। उसमें क्या है? वो कैसा गया? वो ठीक था? वो आसान, उसमें एक्यूरेसी वगैरह लास्ट में बताता है? हाँ, 2001 की स्टॉक था मेरा। अच्छा, हाँ, चलिए बढ़िया है। और सब ठीक था ना? भैया बताइए कैसा? फिर और लोगों से जानेंगे, आप लोग के लिए पूछेंगे। भैया थोड़ा सा रिव्यू देंगे, कैसा गया था आपका एग्जाम? ठीक है, ठीक है। ठीक है ना? थोड़ा सा आप बता सकते हैं? जल्दी जाना, बस पकड़नी है ना? आ रहे हैं, देखिए भैया लोग और आ रहे हैं, इससे हम लोग जानेंगे। भैया बताइए थोड़ा सा एग्जाम का लेवल क्या था आज? अभी टाइपिंग था बस। नहीं, टाइपिंग अभी कैसा गया सर बताइए? टाइपिंग अच्छा गया, सही। कीबोर्ड वगैरह सही से काम कर रहा था क्या? थोड़ा पुराना था लेकिन ठीक ही था, हो गया था। मॉक के लिए टाइम दिया जा रहा था ना? हाँ, मॉक 10 मिनट था, फिर 3 मिनट ब्रेक था, फिर 15 मिनट का एक्चुअल मॉक। तो मतलब आपको टाइम बच गया उसको फिर से एनालाइज देखने के लिए अच्छा से? हाँ, मेरा टाइम बचा था 5 मिनट तक। चलिए बढ़िया है। और बताइए, जो मैथ और रीजनिंग में आपने कितना? जीके थोड़ा टफ था मेरे लिए, जीके टफ था। इंग्लिश का क्या लेवल था? इंग्लिश नॉर्मली था। एंटोनिम्स सिनोनिम्स कितने आ रहे थे? एंटोनिम 2, सिनोनिम 1। मतलब इनका ज़्यादा लेवल था। ग्रामर से लगता है ज़्यादा पूछ रहा था ना इस बार? उतना टफ नहीं था, ये आरसी ज़्यादा था इस बार। आरसी 2-3 पैसेज था। कितना पेशेंस क्वेश्चन होंगे? तो ठीक है। और लगभग सभी लोग चले गए हैं और जानेंगे
इनसे दीदी बता सकते हैं कि टाइपिंग आपका कैसा गया? मेरा तो बहुत अच्छा गया, और टाइमिंग क्या था, मतलब सही था कि नहीं था? बहुत इजी से हो जाएगा। जैसे मेरा 43 का स्पीड था तो मेरा तो 4.5 मिनट टाइम बच गया था। चलिए, मतलब जिनका अगर 35 से 40 स्पीड है उनका टाइपिंग हो जाएगा, आराम से हो जाएगा। हाँ, जिसका 30 भी है ना उसका हो जाएगा। हो जाएगा। मतलब क्या कैप्स लॉक वगैरह या फिर शिफ्ट नहीं वगैरह नहीं, का बस ज़्यादा नहीं, ज़्यादा कुछ नहीं था, बस कॉमा फुल स्टॉप बस इसी का था। और कहीं कहीं स्पेशल कैरेक्टर वगैरह नहीं, कुछ नहीं था। नहीं था ना? नहीं, बहुत इजी पैसेज था। बहुत इजी पैसेज था, जैसे बता रहे हैं। स्पेशल कैरेक्टर वगैरह का भी उतना यूज नहीं नहीं था, था ना? नहीं। तो जिसका बोल रहे हैं 35 से अगर 30 भी एवरेज में है स्पीड तो हो जाएगा। हाँ, 30 होना चाहिए, लेकिन उसको नर्वस नहीं होना चाहिए। 30 का भी जिसका हो जाएगा। मॉक के लिए टाइम दिया जा रहा है? हाँ, टाइम 10 मिनट का मॉक के लिए मिल रहा है। और लेवल बता सकते हैं? रीजनिंग, मैथ, कंप्यूटर कैसा? कंप्यूटर भी मैंने पढ़ा था, कंप्यूटर तो मेरा ठीक था कंप्यूटर। लेकिन जीके में तो मतलब सेंटेंस में 3 ऑप्शन में से गलत चूज करना था, तो जीके थोड़ा टफ था, लेकिन जीके भी ठीक था। करंट कब से आ रहा है? एक तो क्वेश्चन 2021 जनवरी का भी पूछा गया था। जी। लेकिन 2-3 क्वेश्चन डायरेक्ट बनने वाले थे। फिजिक्स का क्वेश्चन ज़्यादा, 3-4 फिजिक्स के क्वेश्चन थे। फिजिक्स का ज्यादा था। कुछ लोग बता रहे हैं पॉलिटिकल साइंस आर्टिकल वगैरह भी- एक फिनांस कमीशन का आर्टिकल क्या है 280 था। जी। बस वो बस ना? हाँ। और इधर मतलब 1 जनवरी का करंट अफेयर है, और इधर दिसंबर नवंबर का रिसेंट का अपॉइंटमेंट्स नहीं आ रहा था। नहीं आ रहा था ना? नहीं, अब- खेल वगैरह से कहीं स्पोर्ट्स वगैरह नहीं, उसका भी उतना कुछ याद नहीं है। नहीं है ना? मतलब 2-3 क्वेश्चन करंट अफेयर से ही आ रहे हैं? हाँ, ज़्यादा 2-3 नहीं आ रहे? हाँ, नहीं, जैसे कि अटल पेंशन योजना के बारे में पूरा डिटेल में जो पढ़ा होगा उससे बन जाएगा। मतलब उसमें से एलिमिनेट करना था। 3 ऑप्शन है, उसमें से कौन 2 सही है। योजनाएं में है ना? हाँ, अटल पेंशन योजना का था। ठीक है दीदी, थैंक यू। भैया आप रिव्यू देंगे थोड़ा सा यूट्यूब चैनल पे आप लोगों को, व्यूअर को, तो बताइए आपका टाइपिंग कैसा गया अभी? टाइपिंग तो ठीक ही गया, कीबोर्ड वगैरह सही से काम कर रहा था? सही काम कर स्पीड कितना को कैंडिडेट्स को रहना चाहिए ताकि यहाँ पे मेंटेन हो सके? 27 वर्ड पर मिनट। पर नहीं, मतलब उतना अगर घर पे 27 हो रहा है तो यहाँ क्या हो पाएगा? थोड़ा तो ज़्यादा करके आना पड़ेगा। थोड़ा ज़्यादा कर पाए 30 वर्ड पर मिनट अगर करके आता है 30 या 35 जी। तो यहाँ 27 वर्ड पर मिनट कर सकता है। स्पेशल कैरेक्टर वगैरह कितना यूज कर रहा था इसमें? ज़्यादा नहीं, इजी था, पैसेज इजी दिया था, इजी पैसेज दिया था ना? बिल्कुल इजी था। जैसे हम लोग घर में करते हैं ना तो ज़्यादा कैरेक्टर का यूज होता है, लेकिन यहाँ पे कैरेक्टर टाइपिंग मास्टर वगैरह या फिर बाबा वगैरह जो पे मोबाइल बाबा एप्लीकेशन आता है, टाइपिंग बाबा, हाँ हाँ वो वाला पे स्टूडेंट बहुत लोग देते हैं, तो उस पे जो टेस्ट का सेक्शन रहता है वो क्या फ़ायदेमंद रहेगा? हाँ, वो बहुत फायदेमंद रहा। हम तो सोनी टाइपिंग का यूज करते थे, सोनी टाइपिंग और लैपटॉप किरण का भी जी। तो बहुत फायदा हुआ उससे। बहुत फ़ायदा हुआ ना? सेम यहाँ भी वैसा ही फीलिंग आता है और वो कर ले जाएगा आराम से। ठीक है। तो और पूछना ये चाहेंगे कि थोड़ा सा आप इसके पहले 9 से 11, 11:15 बजे तक हाँ चला हाँ था, हाँ, तो वो लेवल क्या था? ओवरऑल अटेम्प्ट कितना कर पाए आप? मैंने अटेम्प्ट 58 किया फर्स्ट पेपर में, और जी। सेकेंड में ये था इंग्लिश था इंग्लिश और और जनरल GS, अवेयरनेस हाँ। था, तो उसमें 62। तो चलिए, आप अटेम्प्ट तो अच्छा कर पाए हैं। हाँ। लेवल लगता है मॉडरेट टू इजी कह सकते हैं या फिर इजी टू मॉडरेट कह सकते हैं? इजी टू मॉडरेट, इजी टू मॉडरेट, इजी टू मॉडरेट, क्योंकि पैसेज वगैरह कितने कितने करके आ रहे थे? 3 पैसेज आया था इंग्लिश में। 3 पैसेज। सेंटेंस अरेंजमेंट वगैरह सेंटेंस वो था 4-5। 4-5 वो भी था। वो भी अच्छा level है। एंटोनिम, सिनोनिम्स एंटोसिनो सब इजी था, सब इजी था। ग्रामर से कोई? लेकिन ये जो रीअरेंज करना था जी जी, वो थोड़ा टफ था, और पैसेज थोड़ा लॉन्ग सेंटेंसेस में। हाँ, वो टोन पूछा था, पैसेज का टोन क्या है जी। सुटेबल टाइटल ऑफ पैसेज, इसका मतलब क्या होना अच्छा चाहिए? अच्छा से वो पढ़ने का थोड़ा थिंकिंग ठीक-ठाक होना था। चाहिए तो। हाँ, वो सब में बढ़िया था जी। लेकिन एंटोसिनो सब इजी आ रहा था ये सब, लेकिन ये प्रीवियस ईयर आ रहा था या फिर टोटली प्रीवियस ईयर था। प्रीवियस ईयर बेस्ड था ना? इंग्लिश प्रीवियस ईयर क्या मतलब, ये पैसेज वगैरह ये सब जिसका रीडिंग स्किल अच्छा रहेगा वो तो हो ही जाएगा। अच्छा अच्छा, ठीक है, थैंक यू भैया।
ठीक है ठीक। और रीजनिंग में लेवल रीजनिंग सेम एज प्रीवियस, सेम एज टियर प्रीवियस। 1 के जैसा ही था कि टीयर वन टोटली टीयर वन। प्रोबेबिलिटी वगैरह में कुछ ऐड किया गया है तो उससे मोड मीडियन ये हल्का हल्का जो प्रोबेबिलिटी या स्टैटिस्टिक जी। है वो 10th लेवल का जो रहता है ना हम लोग का 10th हाँ। मैट्रिक में सारा वही है। अच्छा 10th लेवल से। बहुत आप- easy है। आपका नाम भैया? सुनील कुमार। सुनील कुमार। आप यहीं से हजारीबाग? हाँ, हजारीबाग से। थैंक यू भैया, चलिए बेस्ट ऑफ लक, थैंक यू। तो और भी नेक्स्ट डे के रिव्यू जानने के लिए हमारे रेलवे साथी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और भी आप लोगों के लिए मैं इसी तरीके के रिव्यू लाता रहूँगा। थैंक यू।